हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, फिट फाट होंगे। आज की इस वीडियो में हमने एक पीसी बिल्ड किया है जो कि कस्टमर की डिमांड पे हमने बिल्ड किया है। इनका जो सा ताल्लुक है वो सियालकोट से और इनका नाम है फरहान फारूकी साहब है। हमारे बहुत ही मोहतरम भाई हैं और इन्होंने सियालकोट से हमें रब्ता किया था हमारे साथ ऑनलाइन। उन्होंने हमसे ये पीसी बिल्ड करवाया। ठीक है, ये गेमिंग पीसी, इन्होंने गेमिंग पर्पज़ के लिए हमसे ये पीसी दिया है और इसका जो सा टोटल बजट है उसके बारे में भी डिस्कस करते हैं। उन्होंने कौन कौन सी इसके अंदर स्पेक्स लगवाई हैं, इसका कितनी हार्ड है, कितनी रैम है, कौन सा प्रोसेसर लगा है, कौन सा ग्राफिक कार्ड लगा है और टोटल ये हमने इनको कितने तक का दिया, ये सारा कुछ हम डिस्कस करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि हमारा ग्राफिक कार्ड का जो नया स्टॉक है वो हमारे पास आने वाला है तकरीबन मंडे वाले दिन। उसकी वीडियो रात को लग जाएगी। जिसने भी ग्राफिक कार्ड लेने हो वो बाय कर सकता है इंशाल्लाह ताला। बाकी चलते हैं ये पीसी की तरफ। सबसे पहले इसकी स्पेक्स की मैं बात कर लूँ कि भाई ने कौन कौन सी स्पेक्स इसके अंदर इस्तेमाल की हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि फरहान फारूकी भाई साहब की जो डिमांड थी वो थी कि उन्होंने कहा मुझे i5 6 जन में प्रोसेसर चाहिए। तो इसके अंदर जो हमने प्रोसेसर लगाया वो है i5 6 जनरेशन। उसके बाद बात करते हैं इसके अंदर जो हमने मदरबोर्ड यूज़ किया वो है H110 मदरबोर्ड है, 6 जनरेशन का, 2 रैम स्लॉट वाला है, जिसको आप i7 6 तक सपोर्ट करवा सकते हैं इसके अंदर प्रोसेसर। बाद में बात करते हैं 256 GB इन्होंने SSD की बजाय NVMe यूज़ की है और ये वाला जो सा मदरबोर्ड है ये NVMe सपोर्टेड था, तो 256 GB NVMe हमने इनको लगा के दी है इस बजट के अंदर। और इसकी जो प्राइस हमने कोड की वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। 256 GB NVMe हो गई। बाद में बात करते हैं 1 TB ब्रांडेड हार्ड इन्होंने इस्तेमाल किया है, 1 TB हार्ड जो कि 7200 RPM वाली 100% हेल्थ के साथ हमने 1 TB हार्ड यूज़ की है। बाद में बात करते हैं रैम की। तो रैम हमारे पास 2-3 कैटेगरीज की पड़ी हैं, लेकिन जो मोस्टली गेमर्स हैं और जो जिन्होंने बाय करना वो टारगेट करते हैं कोर्सेर को, तो हमारे पास कोर्सेर में क्वांटिटी पड़ी है 16 GB की। हमने सिंगल स्टिक इनको लगा के दी है। 16 GB की रैम है कोर्सेर की, न्यू में बॉक्स पैक है। तो फ्रेंड जो इसके अंदर हमने रैम यूज़ किया वो है 16 GB रैम कोर्सेर की, बॉक्स पैक, सील कार्ड है, सील जो सी रैम है वो 1 ईयर वारंटी के साथ आपको ये रैम मिलेगी। पूरी मार्केट में आपको ये कम ही प्राइस मिलेगी और बहुत अच्छी प्राइस में हमने ये रैम लगा के दी। उसके बाद बात करते हैं पावर सप्लाई की। तो हमने 500 वाट की ब्रांडेड पावर सप्लाई यूज़ की है जो कि 6 पिन और 8 पिन कनेक्टर के साथ है। बहुत ही अच्छी पावर सप्लाई है 500 वाट की और कंडीशन भी बहुत अच्छी है। रफ कंडीशन में सप्लाई नहीं लगा के दी बल्कि 10/10 कंडीशन में लगा के दी। उसके बाद भाई ने गेमिंग केस भी इसके अंदर यूज़ करवाया, वो हमने पैक कर दिया पीसी इनका। और ये जोन सा है हमने गेमिंग केस इनको लगा के दिया है वो जोन सा है फर्स्ट प्लेयर का गेमिंग केस है। इसके फ्रंट पे भी फैंस हैं, बैक पे भी फैंस हैं। तो ये जो सा गेमिंग केस है ये भी बड़ी अच्छी लुक देता था, लेकिन हमने फिलहाल पैक कर दिया। भाई की डिमांड थी वीडियो बना दें तो वीडियो हम बना रहे हैं। उसके बाद लास्ट में बात करते हैं इसके अंदर जो हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो है RX 590 8GB 256 बिट का कार्ड है। ये DDR5 में कार्ड आता है जी। और ये आपको 590 में हमारे पास डिफरेंट वेंडर मिल जाएंगे। सफ़ायर में चाहे सफ़ायर पे भी मिल सकता है, अगर आप ट्रिपल फैन में चाहें, डबल फैन में चाहें, XFX के वेंडर चाहें, जो भी चाहें आपको मिल सकता है। अब चलते हैं जिनकी प्राइजेस की तरफ कि हमने प्राइजेस इनमें क्या क्या कोड किए हैं। भाई को i5 6 जन जो सा प्रोसेसर हमने इनको लगा के दिया है, इसकी प्राइस हमने कोड की है 13,000 रुपया। 13,000 में हमने इनको i5 6 जन का प्रोसेसर लगा के दिया है। बाद में बात करते हैं जी इसके अंदर जो सा हमने मदरबोर्ड लगा के दिया है वो है H110 मदरबोर्ड है जो कि 2 रैम स्लॉट है। और ये वाला मदरबोर्ड हमने इनको लगा के दिया 9,000 में। मार्केट प्राइस 12 से 13,000 11-12,000 प्राइस चल रही है, लेकिन हमने डिस्काउंट करके 9,000 रुपये में इनको ये H110 मदरबोर्ड लगा के दिया है। और उसके बाद बात करते हैं 256 GB NVMe। जो 256 GB SSD उसकी प्राइस चल रही है 5,000, लेकिन जो उनकी NVMe होती है वो थोड़ी महंगी होती है और अच्छी परफॉर्मेंस वाली होती है। इस वजह से 256 GB NVMe की प्राइस जो उनकी मार्केट प्राइस 7500 से 8,000 या 8500 तक भी चल रही है, जहाँ जिसका भी वो अपने हिसाब से आपको दे सकता है चीज़। लेकिन हमने 256 GB NVMe इनको 7,000 रुपये में लगा के दी है वीडियो के अंदर। बाद में बात करते हैं जी इसके अंदर जो सी हार्ड हमने यूज़ किया है वो है 1 TB हार्ड 7200 RPM वाली 100% हेल्थ के साथ, बिल्कुल 10/10 कंडीशन है WD वाली। वो वाली हार्ड आपको मिल जाएगी 4500 रुपये की और हमने इनको 4500 रुपये में 1 TB की हार्ड लगा के दी है। उसके बाद हमारे पास कुछ चीज़ें रह गई हैं जिसकी प्राइस मैं आपको बताने वाला हूँ। 16 GB की रैम जो कोर्सेर की है, हीट सिंक वाली रैम है, ये बेस्ट फॉर गेमिंग है। गेमिंग के लिए ये बेसिकली यूज़ होती है, हीट अप नहीं होती ज़्यादा, टेम्परेचर भी इसका बिल्कुल नॉर्मल रहता है और डेड और बर्न होने के चांसेस इसके तकरीबन 1% भी नहीं होते। इस वजह से ये रैम बहुत अच्छी समझी जाती है। 16 GB की रैम है कोर्सेर की, बॉक्स पैक, ये आपको 13,000 रुपये की मिल जाएगी। हमने वो फरहान फारूकी भाई को भी ये 13,000 रुपये में लगा के दी। उसके बाद 500 वाट पावर सप्लाई, जिस तरह हमारी प्राइसेस चल रही हैं 5,000 तक लोग दे रहे हैं, हम 4,000 रुपये में लगा के दे रहे हैं, लेकिन सिर्फ बिल के साथ। अगर कोई सिंपल कंपोनेंट मांगता है सप्लाई वगैरह SSD तो वो हम फराहम नहीं कर सकते, वो आपको शॉप पे आकर लेनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप बिल मंगवा रहे हैं तो उसके साथ 500 वाट सप्लाई आपको 4,000 की मिल जाएगी। इनकी काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज है मार्केट में, लेकिन फिर भी हमने रेट को स्टेबल रखा हुआ है। 4,000 तक हम
500 वाट की पावर सप्लाई लगा के दे रहे हैं। फिर गेमिंग केस की बात करते हैं फर्स्ट प्लेयर का, ये हमने इनको लगा के दिया है 4 फ़ैन के साथ। 3 फ़ैन आ गए हैं, एक बैक पे है, साइड टेम्पर्ड है, बहुत अच्छा गेमिंग केस है। ये हमने इनको 12,000 में लगा के दिया है। आखिर में बात करते हैं 590 ग्राफिक कार्ड की, जो कि मैंने बता दिया GDDR5 256 बिट कार्ड है। ये वाला कार्ड हमने बाई को लगा के दिया है 30,000 रुपये में बिल्ड के साथ। तो इसी तरह इनका पूरा बजट अगर काउंट कर लें तो वो बनता है 92,500 रुपया, डिस्काउंट करके बनता है 92,500। लेकिन फिर मैंने 500 बाई को छोड़ा, मैंने टोटल 92,000 में बाई को ये बिल बना के दी है। और इसके डिलीवरी चार्जेस मैं आपको बता दूं तकरीबन 2,000 से 2,500, जिस तरह का इसका वेट होता है तो 2,000 से 2,500 उनके चार्जेस पड़ जाते हैं। तो वो वाला चार्ज जो सा डिलीवरी का वो हम आपसे नहीं ले रहे, वो भी हम खुद पे कर रहे हैं। इसी बजट में सब कुछ मैनेज करके आपको ये चीज़ मिल जाती है। पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। अगर आप ये लेना चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर नीचे स्क्रीन में आ रहा है, आप जस्ट ऑर्डर दें, आपको ये बिल मिल सकती है। आपने कुछ पैसे एडवांस करने हैं, बाकी सब के सब आपके कैश ऑन डिलीवरी पे हो जाएंगे। और वारंटी की बात आखिर में कर लेते हैं कि इसकी वारंटी कितनी है। हमने इनको 1 मंथ की वारंटी दी है और ओवरऑल हम 1 मंथ की वारंटी दे रहे हैं। जो उसको फैसलाबाद में है उसको 15 दिन की वारंटी मिलती है, वो हमारी सिटी से होता है। और अगर कोई ऑनलाइन होता है ताकि उसे इतना खपना ना पड़े, अगर कोई मसला आ जाए आसानी से हल हो जाए, तो उसको हम देते हैं 1 मंथ की वारंटी। इसमें डेड डोर बन के अलावा हर किस्म की वारंटी, आर्टिफैक्ट्स का इशू आ जाए, सॉफ्टवेयर का इशू आ जाए, किसी भी किस्म का कोई भी अगर आपको इशू आता है देखने में, तो आपको 1 मंथ की वारंटी मिलती है। आप क्लेम करवा सकते हैं किसी भी किस्म का कोई इशू हो। बाकी अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं, अगर आप हम पे एतमाद करते हैं, आप हमसे चीज़ बाय करना चाहते हैं, हमसे कोई प्रोडक्ट लेना चाहते हैं, मुझसे लेना चाहते हैं, एमटेक्स से लेना चाहते हैं, हमारे थ्रू कुछ चीज़ लेना चाहते हैं, जहाँ से भी लेना चाहें आपको प्रोवाइड कर देंगे। हमारी डिलीवरीज़ कोयटा, पेशावर, आज़ाद कश्मीर ऐसे इलाकों में भी यहाँ से जा रही हैं। सर्विसेज का बहुत बहुत शुक्रिया जो हमारे साथ ताउन कर रही हैं। पूरे पाकिस्तान में डिलीवरीज जा रही हैं, आप भी ले सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आप एतमाद करते हैं तो फिर आप ज़रूर लें। अगर आप एतमाद नहीं करते, आप इंटरेस्टेड नहीं हैं, तो फिर आप कहीं और से भी बाय कर सकते हैं। आपकी अपनी मर्ज़ी है, जहाँ से आपका दिल करे आप चीज़ बाय कर सकते हैं। बाकी ऐसी मज़ीद मालूमाती और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखें।